الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على صاحب الدين والإسلام والحل والحرام والركن والمقام والصلاة والصيام والسجود والقيام والشريعة والأحكام والحجة والبرهان والمحبة والعرفان والحق والبيان والكتاب والقرآن سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار آمين رب العالمين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صلوات محمد حضرات اس سال اس قدیم ترین عشر مجالس کا عنوان ہے تحفظ ذکر اس مناسبت سے سورہ ہجر کی جس آیت کی تلاوت کا شرف آج اس ممبر سے تیسری بار حاصل کیا ہے اس آیت میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ ہم ہی ہیں اس ذکر کے نازل کرنے والے اور ہم ہی ہیں اس ذکر کی حفاظت کرنے والے عزیزو عام طور پر اس آیہ مبارکہ میں جو لفظ ذکر کا استعمال ہوا ہے علماء نے مفسرین نے مترجمین نے اس کے معنی قرآن تحریر کیے اب اگر ذکر سے مراد قرآن لیا جائے تو اس کا ترجمہ اس انداز سے کیا جائے گا کہ ہم ہی ہیں اس قرآن کے نازل کرنے والے اور ہم ہی ہیں اس کی حفاظت کرنے والے اگر آپ حضرات کی اذہان عالیہ میں کل اور پرسوں کی مجلس ہوگی تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کی خطبت میں عرض کیا تھا کہ اللہ نے قرآن میں جہاں جہاں اپنے لیے میں کے بجائے ہم کا لفظ استعمال کیا ہے مثلا اس آیت میں انا کا لفظ نہیں استعمال ہوا بلکہ نحنو کا لفظ استعمال ہوا نحنو کا مطلب ہے ہم اللہ کہہ رہا ہم ہیں اس قرآن کے نازل کرنے والے اور ہم ہیں اس کی حفاظت کرنے والے تو جہاں جہاں اللہ اپنے لیے ہم کا لفظ استعمال کرتا ہے یہ اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ اللہ نے یہ کام کسی کے وسیلے سے انجام دیا ہے کیونکہ اللہ نے نزول قرآن کے لیے جبرائیل کو وسیلہ بنایا لہذا اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں اس قرآن کا نازل کرنے والا ہوں بلکہ اللہ نے کہا کہ ہم ہیں اس قرآن کے نازل کرنے والے سب سے پہلی بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ وسیلے کی اہمیت یہ ہے
कि अल्लाह लफ्ज़ तब्दील कर देता है। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद वसीले किया हमें और किया आप। तो अल्लाह ने कुरान को जिब्राइल के ज़रिए से नाजिल किया। सारे मुसलमानों का इस बात पर इत्तेफाक है, इसमें किसी किस्म का इख्तिलाफ नहीं है कि नुज़ूल कुरान के लिए अल्लाह ने जिब्रील अमी को वसीला बनाया, जिब्रील अमी को वसीला बनाया। ग़ारे हिरा में आम मुसलमान ये कहते हैं कि ग़ारे हिरा में सबसे पहले जिब्राइल पैगंबर पर नाजिल हुए। कौन नाजिल हुआ कि सबसे पहले जिब्राइल पैगंबर पर कहाँ नाजिल हुए? ग़ारे हिरा में। देखिए मैं अपने बच्चों के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि इस्लामी तारीख़ में दो ग़ार ऐसे हैं जिनका तस्करा बहुत ज़्यादा है। एक ग़ारे हिरा है, एक ग़ारे सौर है। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत तवज्जो। एक ग़ारे हिरा है, एक ग़ारे सौर है। ग़ारे हिरा वो है कि जहाँ पहली वही नाजिल हुई। ग़ारे सौर वो है, देखिए ये बताना ज़रूरी है, ग़ारे सौर वो है कि जब पैगंबर मक्के से हिजरत करके मदीने गए तो पैगंबर ने ग़ारे सौर में पनाह ली और फिर ग़ारे सौर के सारे वाक़ियात आपके सामने हैं कि ग़ारे सौर के अंदर पैगंबर गए, पैगंबर के साथ भी कोई था, आपको वो भी याद हैं, उनका रोना भी याद है, सांप का काटना भी याद है। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। नहीं, शायद अभी बात मुकम्मल नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह कि आप सब जानते हैं, उनका ग़ार में जाना भी जानते हैं, उनका रोना भी जानते हैं, सांप का काटना भी जानते हैं, वो अल्लाह का डांटना भी जानते हैं। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाह का। लेकिन ये मैंने इसलिए अर्ज़ किया कि ग़ारे सौर और ग़ारे हिरा को कोई एक ही ना समझे या एक समझ के गुफ्तगू ना करे। तो ग़ारे हिरा अलग है। अब ग़ारे हिरा के इस वक्त तमाम हालात में आपकी खिदमत में नहीं अर्ज़ कर सकता, इसलिए कि दामन वक्त में गुंजाइश भी नहीं है और मेरी तबीयत भी बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। लिहाजा मैं इख्तसार के साथ आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि पहली वही पैगम्बर पर वही नाजिल हुई। इक़रा की आयत नाजिल हुई पैगम्बर पर कहाँ? ग़ारे हिरा में। मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ कि आम मुसलमान देखिए, ये सिर्फ इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि कभी कभी आप गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं। ऐसा होता है कि झूठ इस कदर बोला जाता है कि लोग उसे सच समझने लगते हैं। कभी कभी अपने लोग भी सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स, में बार बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, इस तरह की बातें करते हैं कि बहरहाल हम लोग रसूलुल्लाह को उतना नहीं मानते जितना वो मानते हैं। नहीं अजीज़ो, हम ही रसूल को मानते हैं। और नहीं किया आपने, खुदा के लिए बेदार हो ये, हम ही रसूल को मानते हैं। किसी किस्म के एहसास कमतरी में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे बताएं कि रसूल को कौन मानता है? रसूल को वो मानता है जो रसूल को जाहिल कहता है, या रसूल को वो मानता है जो रसूल को मदीनतुल इल्म कहता है? कौन रसूल को मानता है? एक सलावात पढ़ा पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो रसूल के बुजुर्गों को काफिर समझते हैं वो रसूल के मानने वाले हैं, या जो रसूल के बुजुर्गों को मोमिन समझते हैं वो रसूल को मानने वाले हैं? ये फैसला तो आपको करना है ना। तो अब अजीज़ों, ग़ारे हिरा के हालात भी जब बयान होते हैं, आम तौर पर हमारी मजलिसों में नहीं बल्कि वहाँ जब बयान होते हैं, तो ये बयान होते हैं कि जिब्रील नाजिल हुए, रसूल ने देखा तो रसूल डर गए कि ये कौन आ गया। अल्लाहु अकबर, रसूल डर गए कि ये कौन आ गया। और आने वाले ने रसूल को लिपटाया और उसके बाद कहा कि पढ़ो, और फिर दबाया और फिर कहा पढ़ो। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाह के रसूल ना हो गए, कोई छोटा सा ज़िद्दी बच्चा हो गया जिसे ज़बरदस्ती स्कूल ले जाया जा रहा है। गौर फरमा रहे हैं आप कि जिब्राइल कह रहे हैं पढ़ो और फिर सीना दबा रहे हैं और फिर रसूलुल्लाह पढ़ रहे हैं, और फिर ये बयान किया जाता है कि जब रसूल ग़ारे हिरा से वापस आए घर, तो आके जनाब खदीजा से कहा कि आज ऐसी ऐसी मखलूक आई और मैंने उसे देखा। तो जनाब खदीजा पैगंबर को लेके, देखिए यही सीरत पे बयान होता है, आप कभी सुनिए मीलादों में क्या बयान होता है। फिर जनाब खदीजा पैगंबर को लेकर डरे हुए, घबराए हुए, पैगंबर को लेकर अपने चचा या अपने चचाजाद भाई, इसमें भी इख्तलाफ है, जनाब वरका बिन नौफल के पास गई और जाके कहा कि आज मेरे शोहर के साथ साथ ऐसा ऐसा वाकया हुआ और एक अजीबुल खिलकत शय आई। तो वरका बिन नौफल ने पैगंबर से कहा कि वो आने वाला जिब्राइल था, फरिश्ता था, और आपको मुबारक हो, आप अल्लाह के नबी हो गए। वरका बिन नौफल की अजमत को भी हमारा सलाम, इसलिए कि वो फातिमा की माँ के भाई थे या चचा थे। सुनिए अजीजों, बहुत तवज्जो आप हज़रात की चाहता हूँ। पढ़े लिखे आदमी थे, दीन इब्राहिमी पर
कार फरमा थे। लेकिन बहरहाल मैं एक जुमला जरूर कहना चाहूंगा कि जिस फरिश्ते को अल्लाह का रसूल नहीं पहचानता उसको वरका बिन नौफल पहचानते हैं। क्या सुन रहे हैं आप भाई? भाई हमारा अकीदा यह है कि जो मदीनतुल इल्म हो उससे ज्यादा इल्म रखने वाला कौन हो सकता है? आप शायद गौर नहीं कर रहे मैं क्या अर्ज कर रहा हूं। और भैया दूसरी बात यह है, दूसरी बात यह है, अब इस जुमले पर आप दाद न देंगे तो कौन दाद देगा? दूसरी बात यह है कि पैगंबर के लिए यह नबुवत और रिसालत कोई नई चीज नहीं थी, ये उस नस्ल से थे कि जहां न मालूम कितने रसूल हुए। मोहम्मद मैं अपने तमाम सुनने वालों से ये गुजारिश कर रहा हूं जो यहां सुन रहे हैं चंद लोग, या जो लोग ऑनलाइन मजलिस समाज फरमा रहे हैं, कि मेरी बात को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करें कि देखो हमारा रसूल के सिलसिले में नज़रिया क्या है, हमारा रसूल के सिलसिले में नज़रिया क्या है। अब सुनिए वहाँ ये बयान होता है कि जिब्राइल को रसूल पहचान न सके। अब सुनिए कि जब पैगंबर इस्लाम उस मंजिल पर पहुँचे कि कोई कारोबार करें, अभी पैगंबर ने ऐलान रिसालत नहीं किया है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि पैगंबर रसूल नहीं हैं, नबी नहीं हैं, इसलिए कि नबी तो उस वक्त से हैं कि जब आदम आबोगिल के दरमियान थे, नबी तो हमेशा से हैं। अभी ऐलान रिसालत पैगंबर ने नहीं किया है। पैगंबर जनाब खदीजा के पास गए। मुकम्मल मैं इससे पहले भी आपके सामने अर्ज कर चुका हूँ, इस वक्त खास बात आपकी खदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि जनाब खदीजा के पास गए जनाब अबू तालिब के साथ कि वो माल खदीजा लेकर बाजार में जाएं और उसको फरोख्त करें और कुछ आजूका फराहम करें, कुछ आजूका फराहम करें। पैगंबर ने यह भी बता दिया कि देखो तबलीग को अपना बिजनेस न बनाना। एक सलावात पढ़ा पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कुछ गौर किया आपने या नहीं गौर किया? अपनी तिजारत न बनाना, अपना बिजनेस न बनाना। अल्लाह का रसूल भी जा रहा है, समझ रहे हैं आप जो मैं अर्ज कर रहा हूं? यह खाली बिस्तर क्या सुन रहे हैं आप? कंधे पर लाद के तबलीग नहीं होती, गौर कर रहे हैं आप? बिस्तर कंधे पर लाद के तबलीग नहीं होती। जरा सुनो कि तबलीग कैसे कहते हैं। पैगंबर जनाब खदीजा के पास गए, कहा हम आपका माल लेके जाना चाहते हैं। जनाब खदीजा ने अपने गुलाम मैसरा को बुलाया, जनाब खदीजा का गुलाम था, नाम था मैसरा, उससे कहा कि देखो ये माल लेके जा रहे हैं, तुम इनके साथ जाना, बहुत जल्दी जल्दी अर्ज कर रहा हूँ, और रास्ते में जो हालात देखना वो आगे बयान करना। खदीजा का गुलाम मैसरा पैगंबर के साथ गया। जब वापस आया तो खदीजा ने पूछा ये बताओ कैसे हालात रहे, उसने सारे हालात बयान किए। सारे हालात बयान करने के बाद उसने ये बयान किया, अब देखता हूँ कौन खामोश रहता है। उसने बयान किया, किसने? खदीजा के गुलाम ने बयान किया कि मैंने रास्ते में ये देखा कि कभी इनके सर पर अब्र साया करता है, यानी बादल साया करता है, और कभी इनके सर पर फरिश्ता साया करता है। नहीं सुन रहा है मन में मैं क्या अर्ज कर रहा हूं? इनके सर पर कभी अब्र साया करता है, कभी फरिश्ता साया करता है। ये कौन कह रहा है? ये खदीजा का गुलाम कह रहा है। मैं सारे मुसलमानों से पूछना चाहता हूं, ये जो तुम सीरत के नाम पर लिखी हुई किताबों में तहरीर करते हो कि पैगंबर ने गारे हिरा में जिब्राइल को नहीं पहचाना, अरे इससे बहुत पहले खदीजा का गुलाम कह रहा है कि मोहम्मद के सर पर फरिश्ता साया करता है। अरे जब खदीजा का गुलाम फरिश्ते को पहचानता है तो खदीजा का शौहर नहीं पहचानता। सलावात बराबर मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सलावात बराबर मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सलावात और पढ़ दे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो खदीजा के गुलाम तो पहचानता है, और वो कह रहा है कि इनके सर के ऊपर फरिश्ता साया किए रहता था। तो यह है जिब्राइल, जिनके जरिए से पैगंबर पर कुरान नाजिल हुआ। किसके जरिए से नाजिल हुआ? जिब्राइल के जरिए से नाजिल हुआ। और सुनिए, आज की मजलिस का मकसद सिर्फ यही है कि कोई शिया एहसास कमतरी का शिकार ना हो कि साहब हम रसूल को नहीं मानते। ये अपने आप ही एक बीमारी पैदा हो गई। अच्छे भले आदमी को देखिए आप, अच्छे भले आदमी को, और उससे कहिए कि आप कुछ कमजोर लग रहे हैं, कुछ बीमार है क्या? हाय हाय हाय, मैं क्या अर्ज कर गया? अच्छा भला आदमी है। एक सलावात पर, यह भी बड़ी दुश्मनी होती है। एक सलावात और पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद।
अच्छे भले ये लोग बैठे हुए हैं, किसी को देखा होगा क्यों खैरियत बीमार है क्या, कुछ चेहरा उतरा हुआ लग रहा है, जबरदस्ती है। एक बार कहिए, दो बार कहिए, तीन बार कहिए, अच्छा भला आदमी अपने आप बीमार हो जाएगा। आप गौर नहीं कर रहे, अच्छा भला आदमी अपने आप बीमार हो जाएगा। कुछ ऐसे ही हमारी कौम के साथ होता है, अगर शिया नमाज नहीं पढ़ते, शिया नमाज नहीं पढ़ते। हम कहाँ की बात कर रहे हो भैया, शिया नमाज नहीं पढ़ते, शिया नमाज नहीं पढ़ते, शिया नमाज नहीं पढ़ते, शिया नमाज नहीं पढ़ते। इतना कहा, इतना कहा, इतना कहा कि आप भी कहने लगे हाँ, सलावात पढ़ा बर मोहम्मद वाले बहम, एक सलावात पढ़ा बर मोहम्मद वाले बहम। तबला ये बातिल का प्रोपेगेंडा है, इससे आप होशियार रहिए। कहते शिया नमाज नहीं पढ़ते, नमाज नहीं पढ़ते। ये जितने इस तरह के आप शेर सुनते हैं ना, ये सब भी उसी प्रोपेगेंडा का शिकार हैं। जिसमें होता है ना कहा साहब अजादारी तो कीजिए मगर नमाज को ना भूलिए। अरे कौन नमाज को भूला हुआ भाई, आप मुझे बताइए कौन नमाज को भूला हुआ, कौन नमाज नहीं पढ़ता, कौन नमाज नहीं पढ़ता। लेकिन इतना कहा, इतना कहा, आप यकीन माने जो बात मैं अर्ज कर रहा हूं, इतना कहा, इतना कहा, वही मामला है कि आप कुछ बीमार लग रहे हैं, हो गए बीमार, एक सलावात पढ़े बार मोहम्मद वाले बहम। देखिए मेरी बात समझिए, इतना कहा कि अपने लोग भी कहने लगे हाँ हाँ शिया नमाज नहीं पढ़ते। दो तीन साल पहले मैंने अर्ज किया था, लेकिन अब बात क्योंकि हालात ऐसे हैं कि इंटरनेट के हवाले से बहुत दूर तक जा रही है, लिहाजा अर्ज करूंगा कि भैया तुम 1400 साल से कहते चले आ रहे शिया नमाज नहीं पढ़ते, नमाज नहीं पढ़ते, नमाज नहीं पढ़ते। अरे अगर हम नमाज न पढ़ते होते तो तुम्हें शियों को कत्ल करने के लिए मस्जिद में न जाना पड़ता। एक सलावात और पढ़ हमारे मोहम्मद वाले बहम। अब आप अगर कहिए तो मैं एक जुमला जरूर अर्ज कर दूं कि बेशक हमारा बच्चा बच्चा नमाज दिए, लेकिन बस एक फर्क है, एक फर्क है, हम फुरादा नमाज भी पढ़ते हैं और जमात की नमाज भी पढ़ते हैं, फुरादा नमाज भी पढ़ते हैं, जमात की नमाज भी पढ़ते हैं। लेकिन हमारे यहां इमाम जमात के लिए कुछ शराइत है, क्या समझना, हमारे यहां इमाम में जमात के लिए कुछ शरायत हैं। हम अरे कहरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते, लिहाजा तुम्हें लगता है कि इनके यहाँ जमात नहीं होती। एक जुमला कहना चाहूंगा, अरे भैया मसला यह है कि हम जब शरायत मुकम्मल होते हैं तो हुसूल सवाब के लिए या सवाब में इजाफे के लिए जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं। हम इस मजबूरी में जमात में जाके खड़े नहीं होते कि आती ही नहीं तो जमात में खड़े ना होते। एक सलावात पढ़े बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, समझिए तो मैं अर्ज कर। देखिए दिफा करना, अपनी कौम का दिफा करने का हमें मुकम्मल हक हासिल है। खुदा सलामत रखे इन तमाम अज़ादारों जो मजलिस सुन रहे हैं। तो यही मसला यहां भी उनका साहब शिया रसूल को नहीं मानते, हम नहीं मानते रसूल को, हम ना मानेंगे तो कौन रसूल को मानेगा है? हम ना मानेंगे तो फिर कौन रसूल को मानेगा। हकीकत में तो हम ही रसूल को मानते हैं, हम ही रसूल को मानते हैं। अब आपने देखा कि जिब्राइल के सिलसिले में कैसे कैसे लोगों के ख्यालात हैं जो मैंने अभी आपकी खिदमत में अर्ज किया है। आपको पता है जिब्राइल के सिलसिले में क्या लिखा है, पढ़िए सीरत की किताबें, शिबली नोमानी को उठा के देखिए, सिहाय सित्ता उठा के देखिए, आपको पता है क्या लिखा है। देखिए ये सब बातें कोई पढ़ता नहीं, पूरी तवज्जो आप हजरात की चाहता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं पढ़ के पढ़ता हूँ, बहुत तवज्जो आप हजरात, ऐसे ही नहीं पढ़ता, हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूँ। वो लिखते हैं कि साहब जब जिब्राइल पैगंबर पर नाजिल होते थे, मैं चाहता हूं कि आज की मजलिस को जो लोग देख रहे हैं इसको और आगे बढ़ाएं, लोगों को बताएं कि हमारी मजलिसों में रसूल का जिक्र कैसे होता है और मजमा खुश कैसे होता है, ये भी दिखाएं। उनका जब जिब्राइल रसूल पर नाजिल होते थे तो रसूल की बेहोशी की कैफियत हो जाती, बेहोश हो जाती। अल्लाह हू अकबर, इतने वजनी जिब्राइल, एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद वाले बहम। और कहने आप बेहोश हो जाते थे रसूल। अरे भैया वो तो जिब्राइल हैं, मैं कुछ अर्ज कर रहा हूं, वो तो जिब्राइल हैं। देखिए
इस मंबर की कुछ खसूसियत ज़रूर है। मैं आपकी खदमत में अर्ज़ करूँ, सरकार बाबुल मुराद से बाबुल हवाइज से मंसूब है ये मंबर। न मालूम कितनी चीज़ें इसका एहसास सिर्फ मुझे होता है कि उधर से मंबर के ऊपर अता होती हैं। मैं आपकी खदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, तुम कह रहे जिब्राइल को देख के बेहोश हो जाते थे, अमर जिसके दरवाजे पर मलकुल मौत इजाज़त मांगता है। एक सलावत पढ़ा बल मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, तो जिब्राइल को देख के बेहोश हो। सुनो, लेकिन हमारे आइम्मा ने क्या बताया, सुनो सारी दुनिया, हमारे आइम्मा ने क्या बताया, किसी ने हमारे पांचवे इमाम इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये बताइए कि लोग कहते हैं कि जब वही नाजिल होती थी और जिब्राइल आते थे तो रसूल पर बेहोशी की कैफियत तारी हो जाती थी, और लोग कहते हैं कि फिर जब होश में आते थे तो उम्मत से कहते थे कि तुम्हारे लिए ये हुक्म नाजिल हुआ है और वो हुक्म नाजिल हुआ है, तो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसी कैफियत तब होती थी। देखिए आप मेरी तरह मुतवज्जे हैं, बड़ी अहम बात अर्ज कर रहा हूँ, अगर मीसम जैदी का जुमला हो तो आपको इख्तियार है जैसे चाहे सुने, लेकिन पांचवें इमाम का कौल है, पूरी तवज्जो के साथ सुने अजीजों। तो फरमाया कि यह कैफियत उस वक्त होती थी कि जब अल्लाह पैगंबर से बगैर किसी वसीले के गुफ्तगू करता था। अल्लाह अकबर, खुदा के लिए भाई थोड़ा बेदार होइए, नहीं गौर कर रहे हैं, क्या जब अल्लाह बगैर किसी वसीले के हमी कैफियत होती थी, वो अल्लाह अब कैसे गुफ्तगू करता था या अल्लाह जाने, अल्लाह के रसूल जाने, लेकिन जब अल्लाह बगैर किसी वसीले और जरिए के गुफ्तगू करता था तब पैगंबर की वो कैफियत होती थी कि पैगंबर पर बेहोशी का आलम तारी हो जाता था, जिसको लोग कहते हैं कि जिब्राइल के आने पर होता था। तो काफिर जब जिब्राइल आते थे तो क्या होता था, अब देखता हूं कि आप जिक्र रसूल कैसे सुनते हैं। तो आपके पांचवें इमाम, या मैं यूं कहूं कि मोहम्मद ने मोहम्मद के बारे में बताया, सुना आपने कि मोहम्मद ने मोहम्मद के बारे में बताया। पांचवें इमाम ने फरमाया कि जब जिब्राइल आते थे तो जिब्राइल पैगंबर के सामने दो जानू होकर अदब से ऐसे बैठते थे जैसे कोई गुलाम आका के सामने बैठता है। अल्लाह अकबर, एक सलावत बड़ा बड़ा मोहम्मद वाल ऐसे बैठते थे। बस अजीजों बात तमाम हो रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह शेख सदूक अलैहिर्रहमा बहुत बड़े आलिम हमारे फिरके के, उन्होंने अपनी किताब कमालुद्दीन व तमामुन्नेमा में तहरीर फरमाया है, जो किताब उन्होंने इमाम आखिर के सिलसिले में तहरीर फरमाई, बड़ी मुफस्सल और मुस्तनद किताब है, पढ़िए ज़रूर, बड़ी क़यामत की किताब, जो बहुत सी चीज़ें उन्होंने तहरीर की हैं। एक मजलिस रात को 9:45 बजे ऑनलाइन इमामत के उनवान पर भी आप रोज़ समात फरमाए पंजतन चैनल पर और दीगर चैनल्स के ऊपर, उसमें इमामत पर गुफ्तगू हो रही है। इस वक्त मैं आपकी खदमत में अर्ज़ करूँगा कि शेख सदूक अलैहिर्रहमा ने लिखा, देखिए अब जिब्राइल की बात हो रही है तो मैं चाह रहा हूँ उसी के ऊपर मजलिस तमाम हो जाए। उन्होंने लिखा कि जब छठे इमाम ने इरशाद फरमाया कि जब हमारा कायम जहूर करेगा, अब देखता हूं आप कैसे सुनते हैं, क्या जब हमारा कायम जहूर करेगा तो उसके सर पर कभी अब्र साया किए हुए होगा, कभी जिब्राइल साया किए हुए होगा। अल्लाह हु अकबर, कभी अब्र साया किए हुए होगा और कभी जिब्राइल साया किए हुए होंगे। ये जिब्राइल इसलिए साया किए हुए होंगे कि देखो ये मोहम्मद भी उसी मोहम्मद का बेटा है। अल्लाह अकबर, आप गौर कर रहे हैं, अव्वलोना मोहम्मद व औसतोना मोहम्मद व आखिरोना मोहम्मद व कुल्लोना मोहम्मद। हाँ अजीजों, अगर मैं कोशिश करूँ तो शायद पूरा अशरा जिब्राइल पर आपके सामने पढ़ दूँ, लेकिन मैं अर्ज़ करूँ कि वो जिब्राइल जो रसूल पर साया किए हुए हैं, हमारे इमाम आएंगे उनके ऊपर साया किए हुए हैं, लेकिन मंजिल इम्तहान के हालात और होते हैं। करबला के मैदान में वही जिब्राइल, तपती हुई दोपहर, आका हुसैन,
जिब्राइल ने अपने परों से साया किया, जिब्राइल हट जाओ, ये वक्त इम्तिहान है। हाथ जोड़ लिए, फरजंदे रसूल झूला झुलाया, आपके घर की चक्की पीसी है, आपके घर की खिदमतें अंजाम दी हैं। बस आज तीसरी मुहर्रम, वो हुसैन जिन्होंने जिब्राइल को रोका कि साया ना करो, जाफर जिन आया आका हम मदद के लिए आए हैं, वापस चले जाओ। काका हम जिन हैं, हम इंसानी शक्ल सूरत इख्तियार करके लड़ेंगे, हमारी तलवारें इन पर असर करेंगी, इनकी तलवारें हम पर असर करेंगी। बाजू पकड़ के ले गए, जाफर जिन ये मेरा अकबर, ये मेरा आउन, ये मेरा मोहम्मद, ये मेरा कासिम, ये मेरा अब्बास का खून में भरा हुआ आलम, अब हम इनके बाद जी के क्या करें। अब जरा आप अंदाजा लगाएं, ये कौन हुसैन है? जाफर जिन की मदद कबूल नहीं, जिब्राइल की मदद कबूल नहीं, मदीने से करबला आ गए, तुम भी वापस चले जाओ, तुम भी वापस चले जाओ, तुम भी वापस चले जाओ। अब आप बताइए, जो हुसैन किसी की मदद लेने के लिए तैयार नहीं, वो किसी को खत लिख रहा है कि मेरी मदद के लिए आ जाओ। अल्लाह अकबर। कल मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि खेमे दरिया के किनारे से हट गए, कुछ भी हो जाए मैं मसाइब में कोई कमी नहीं करूंगा। रो लीजिए अजीजों, जिंदगी का भरोसा नहीं, मसाइब करबला पढ़ते पढ़ते हम मर जाएं, सुनते सुनते हमारी रूह जिस्म को छोड़ दे तो इससे बड़ी मेराज क्या हो। हुसैन खेमे में है, बीबी जैनब बार बार करबला की सरजमीन घोड़ों की टापों से थर्राती है, कौन आया? कभी पता चला शिम्र अपना लश्कर लेके आ गया, दिल दहल गया। कभी पता चला पिसर साद आ गया, कभी किसी ने आगे बताया कि खूली आ गया, सिनान इब्ने अनस आ गया, हसीन इब्ने नमीर आ गया, हकीम बिन तुफैल आ गया। लश्कर आते रहे, लश्करों के सरदारों के नाम बताए जाते रहे, भैया हुसैन लश्कर बढ़ते जा रहे, क्या कोई आपकी मदद के लिए आने वाला नहीं है? खुदा बंदे आलम उन हजरात को सब्र जमील अता फरमाए। ये जुमला मैं बहुत सोच समझ के इस्तेमाल कर रहा हूँ, और खुदा बंदे आलम उनकी जजा में इजाफा फरमाए जो मजलिस में आ नहीं पा रहे, ऑनलाइन मजलिस सुन रहे हैं। लेकिन बहरहाल तहफ्फुज़ ज़िक्र की खातिर इस तरह महदूद पैमाने पर लोगों के दरमियान मजलिस हो रही है, आप सुन रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखें, आपके सब्र की जजा अता फरमाएँ। इंशाल्लाह दुआ करें जल्द अज जल्द ये वबा ख़त्म हो, हम जिस तरह से अदा करते थे उसी तरह से अदा करें, इसलिए कि यह अदा हमारी जिंदगी है, यह अदादारी हमारी हयात है, हम इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकते। फिर गुजारिश है कि तमाम मजालिस जो ऑनलाइन हो रही उनको ऑनलाइन समाज फरमाएं, थोड़ा सा सब्र से काम लें। मैं समझ रहा हूं कि आपके दिल का आलम क्या है, समझ रहा हूं, आपसे अलग मैं नहीं हूं। अजीजों इमाम हुसैन से जब शहजादी हुसैन हमने कहा का कलम कागज आया जाए, कलम कागज आया, खत लिखा, बचपन के दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर के नाम, ऐ रजुल फकीह। जब वो फकीह है जिसको हुसैन ने तहरीरी सनद अता फरमाई, आप मेरी मंजिल से मेरे मर्तबे से वाकिफ हैं।
हम नरकाय आदम में गिरफ्तार हैं, हमारी मदद के लिए ना आइएगा। अजीज कासिद खत लेकर रवाना हुआ, कूफे में हबीब अपनी जौजा के साथ दस्तरखान पर बैठे हुए हैं। एक मरतबा जौजा के हाथ से लुकमा छूटा, जौजा ने कहा ऐसा लगता है किसी करीम का पैगाम आ रहा है। किसी ने दक्कुल बाप किया, कहा कौन कौन? आने वाले ने कहा ना बरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूं। दरवाजे पे आए, सबसे पहले कासिद के हाथों को बोसा दिया, निशानी को चूमा, खत को लिया, खोला, आंखों से लगाया, खत को पढ़ा हबीब ने। घर के अंदर आए, जोजा के सामने बैठे, क्या लिखा है तुम्हारे आका ने? करबला में नरगाह आदम में गिरफ्तार है। मोमिना थी, कहा हबीब कब जा रहे, कब जा रहे? जनाब हबीब ने अपनी जोजा के ईमान को दुनिया पर जाहिर करने के लिए फरमाया, ताकि दुनिया को मालूम हो जाए कि मेरी जोजा भी नुसरत का कैसा जज्बा रखती है। कहा मैं सोचता हूं कि जाऊं या ना जाऊं, बस इतना सुनना था कि एक मरतबा हबीब की जोजा ने हबीब की तरफ देखा। साहिब माली सुल्तान ने वो पूरी तकरीर तहरीर की है हबीब की, मैं इख्तिसार से आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं। जोजा ने हबीब की तरफ देखा कि हबीब मैं अपने खानदान की औरतों के सामने फख्र करती, नाज करती, और ये कह के फख्र करती हूं कि मैं हबीब की जोजा हूं, हुसैन के हबीब की जोजा। लेकिन हबीब अगर आज तुम नहीं गए तो मैं ये समझूंगी कि मैं किसी बहुत खुद गर्द इंसान की सौजा हूं। ए हबीब तुम्हें क्या हो गया? तुम तो मुझसे कहते थे ना कि हुसैन वो हैं कि जिनके लिए नबी ने सजदे में तूल दिया। तुम ही तो मुझे बताते थे कि सारी दुनिया एक तरफ है, हुसैन एक तरफ है। ए हबीब तुम ही तो मुझे कहते थे, बताते थे कि हुसैन जवाना ने जन्नत के सरदार हैं। आखिर में आपको मालूम है क्या कहा? आंखों से आंसू जारी हो गए। कहा हबीब तुम ही ने तो मुझसे कहा था कि मैं मर गया था, हुसैन ने दोबारा जिंदगी अदा की। तुम्हें क्या हो गया? तुम क्यों नहीं जा रहे हुसैन की नुसरत करने के लिए? अभी तो हबीब की आंखों से आंसू रवा हो गए। कहा ये कैसे मुमकिन है कि हुसैन बुलाए और हबीब न जाए? मैं तो तेरा इम्तिहान ले रहा था, मगर मैं ये सोचता हूं कि अगर मैं मारा गया तो तेरा क्या होगा? हबीब की जौजा ने हाथ जोड़े, कहा हबीब तुम्हें मेरी फिक्र हो रही है, जरा सोचो कि हुसैन शहीद हो गए तो मदीने में उम्मे लैला का क्या होगा? मदीने में उम्मे रबाब क्या करेगी? अरे हबीब की जौजा को यह नहीं मालूम था कि यह बीबियां मदीने में नहीं है, करबला में है। गुलाम से कहा जाओ जाके घोड़ा तैयार करो। गुलाम घोड़ा लेकर शहर से बाहर आया, कुछ देर इंतजार करता रहा, कुछ देर इंतजार करता रहा। जनाब हबीब गैर मारूफ रास्तों से होते हुए आए ताकि कोई हुसैन के पास जाने से पहले गिरफ्तार ना कर ले, पहुंच जाए हुसैन की खिदमत में। जब आए तो आगे क्या देखा कि घोड़े की आंखों से आंसू बह रहे हैं। ये हमारे और आपके घर में जब इमाम हुसैन के घोड़े की छवि आती है, हैं जुलजना या दुलदुल, बारहा हमने भी देखा, आपने भी देखा होगा, घोड़े की आंखों से आंसू बहने लगते हैं, ताज्जुब न कीजिएगा, ये वही सीरत है। वहां भी घोड़े की आंखों से आंसू बह रहे हैं। हबीब ने सुना कि गुलाम समझा रहा है, अरे मेरे आका की सवारी के घोड़े तू रो नहीं, तू आंसू न बहा, अगर मेरे आका ने आने में ताखीर की तो मैं तुझ पर सवार होकर करबला जाऊंगा, और जाकर अपने आका हुसैन पर अपनी जान कुर्बान करूंगा।
अजीजों अब आप सोचिए कि ये जुमला सुन के जब आप इतना रोए तो हुसैन के हबीब पर क्या गुजर गई होगी। मैं बार बार जुमला कह रहा हूं, हुसैन का हबीब क्या गुजर गई होगी। घोड़े पर सवार हुए, फिर गुलाम की तरह वफादे हुए, कहा मैंने तेरी गुफ्तगू सुन ली, तेरे दिल में जो इश्क हुसैन है ना मैंने सुन लिया। एक गुलाम के लिए सबसे बड़ा तोहफा क्या हो सकता है आप समझते हैं। हबीब ने कहा कि जा, मैंने तुझे अल्लाह की राह में आजाद किया। गुलाम ने घोड़े की लगाम पकड़ ली, कहा मेरे आका एक गुलाम के लिए इससे बड़ा तोहफा हो ही नहीं सकता, इससे बड़ी नेमत नहीं हो सकती कि उसे आजाद कर दिया जाए। लेकिन आका इस वक्त मेरे लिए तोहफा नहीं है, सजा है। साथ लेके चलिए, मैं भी चलूंगा अपने आका हुसैन पर जान कुर्बान करने के लिए। अभी मेरा परवरदिगार मेरे आका पर यह वक्त आ गया कि जानवर रो रहे हैं, गुलाम हुसैन की नुसरत करने के लिए तैयार हैं। घोड़े पर सवार हुए जनाब हबीब इब्न मजाहिर, करबला का रुख किया, बस आखिरी जुमले, मजलिस तमाम हो रही है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने चंद नैज़े अपने अस्हाब के दरमियान तकसीम किए, एक नैज़ा अलग रखा। किसी ने कहा कि आका ये किसके लिए, का इसका हकदार आने वाला है। एक मरतबा कहा जरा खड़े हो, अस्हाब खड़े हुए, का आगे बढ़ो, मेरा हबीब आ रहा है, मेरे बचपन का दोस्त आ रहा है, मेरा फकीर आ रहा है, मेरा दोस्त आ रहा है। अजीजों हबीब इब्न मजाहिर घोड़े पर सवार हुसैन के अंसार के दरमियान आए, आवाज बुलंद हुई, अल्लाहु अकबर। आवाज खेमे के अंदर गई, जनाब फिजा जाके मालूम करो कौन आया है। अल्लाहु अकबर की आवाज क्यों बुलंद हुई, फिजा ने आके देखा, वापस जाके बताया, शहजादी आपको मुबारक हो, बार बार कहती थी ना कि कोई आपके भैया की नुसरत के लिए आने वाला नहीं है, मुबारक हो आपके भैया के बचपन के दोस्त हबीब आ गए। ए फिजा जाओ जाके हबीब को हमारा सलाम कह दो, कहना आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ऐसे मौके पर हमें याद रखा। फिजा आई, आगे जनाब हबीब से कहा, हबीब ने अमामा उतार के फेंका, गरेबान जा किया, अरे अली और फातिमा की बेटी पर ये वक्त आ गया। अरे हबीब जिस जैनब का इतना ख्याल, वही जैनब शाम को कूफा के बाद बेमखनाओ चादर पुष्प पर ताजियाने लग रहे हैं। तमाशाई हो